अल्लाह पाक ने हुकूकुल इबाद ने ना माफ़ करने, तो आप यकीन करें ये बेज़ुबान जानवर जो है ना, इनका जो हक खाएगा ना, उनकी भी कोई माफ़ी नहीं है। आहो 24 किलो मंगाया सी, बाकी बाहर पे है, कुछ है पे है। अल्लाह इन्हां नू पूछे बेजुबाना तो बेजुबाना दे नाल ईद आने वाली थी, तो मुझे लगा मुझे चिकन को रख लेना चाहिए क्योंकि मेरे बच्चे चिकन ही खाते हैं। तो मैंने ऑलमोस्ट 24 किलो जो है ये चिकन मंगाया, जिसमें ये गर्दनें शर्दनें सब कुछ था। जनाब हमारा जब लड़का शॉप पे गया है तो चिकन बिल्कुल ठीक था, कोई बू नहीं थी। और जब हमने बाइकिया कराई है और ये चिकन ऑलमोस्ट आधे घंटे में 45 मिनट्स में हमारे पास पहुंच गया था, तो यकीन करें इस चिकन में इतनी बू थी कि किसी भी जानवर ने, हमसे बू बर्दाश्त नहीं हो रही थी। और जब दुकानदार को हमने रब्ता किया, वो कहते जी आप झूठ बोल रहे हैं, आप हमारी दुकानदारी ख़राब कर रहे हैं। तो मैं क्या ही कह सकती हूँ ऐसे ईमान वाले लोगों को। अल्लाह की पूछ होगी, अल्लाह की पकड़ होगी, और क्या हो सकता है। बेजुबान इस बेजुबान जानवरों का हक तो ना खाएं, ये बेचारे तो मांग कर खा भी नहीं सकते। मैं सबसे रिक्वेस्ट करूँगी, क्योंकि मैं एक हाउसवाइफ हूँ और मैं सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए इनसे मोहब्बत करती हूँ, काइंडली मुझे सपोर्ट करें, इनको डोनेट करें ताकि आपकी भी आखिरत आसान हो और मेरी भी। सुभान अल्लाह।